बर्तन बड़ खबर पानीपाग को नहीं बड़ सूचना बाकी आसुची बात्या आसोनी आसुची 2022 प्रथम बात्या आसोनी एही दिन छुईब स्थल भाग। हेलो फ्रेंड्स मु शक्ति आपण देखुछंती आजिरो ताजा खबर। तेबे ओडिशा पर यार कोन रहिछि प्रभाव कोन रहिछि बात्या को नहीं डिटेल्स इन्फॉर्मेशन कोन रहिछि संपूर्ण तथ्य आजिरो वीडियो रे आपण माने जानि परिबे। तेबे आपण माने जानिबा पई वीडियो को शेष पर्यंत देखंतु। ता पूर्वरु एई वीडियो गोटे लाइक करंतु जदि पारुछंती आपनकर संग साथी मानको वीडियो को शेयर करनियतु। जदि फ्रेंड्स आपण माने हमर ए चैनल रे नुआ ही वीडियो देखचंती पूर्वरु केबे भी हमर ए चैनल को सब्सक्राइब करनाती तेबे निहाती चैनल को सब्सक्राइब करे सहित पाखरे आस्तुवा बेल आइकन को बजे। तेबे आसुची बात्या आसोनी यह 2022 रो प्रथम बात्या बंगोपसागर दक्षिण पूर्व रे सृष्टि होइथवा लघुचाप मार्च 21 तारिख सुधा बात्यार रूप नहीं आंडामान एवं निकोबर द्वीपपुंज रे माड़ हेब एवं धीरे धीरे बांग्लादेश और म्यांमार आड़ को गति करियो बोली पानीपाग विभाग कहिछि। तेबे पानीपाग विभाग सूचना अनुसार दक्षिण बंगोपसागर केन्द्र स्थल रे सृष्टि होइथवा लघुचाप पूर्व और उत्तर पूर्व दिग आड़ को गति करुछि। गतकाली सकाळ 8:30 समय यह बंगोपसागर दक्षिण पूर्व तटवर्ती पूर्व मध्यरेखीय हिंद महासागर रे केन्द्रीभूत होउछि। यापर लघुचाप पूर्व उत्तर पूर्व दिग आड़ को गति कला बेले लघुचापर स्पष्ट चिन्हट हेब। आसंता काली बेलू यह बंगोपसागर तटवर्ती अंचल और तत्सलग्न दक्षिण अंडमान सागर उपर रहिब। यापर उत्तर दिगरे अंडमान और निकोबर देई गति करिब। मार्च 20 तारिख सकाळ बेलू यार गति प्रखर हेब और 21 तारिख बेलू लघुचाप बात्यार रूप नेब बोली पानीपाग विभाग कहिछि। तेबे अंडमान निकोबर रे माड़ हेबा परे मार्च 20 तारिख बेलू यह उत्तर उत्तर पूर्व बांग्लादेश देई म्यांमार को जीव। बात्या प्रभाव रे वर्तमान बंगोपसागर अशांत रहिछि। समुद्र रे बड़ जुआर आसुथिबार देखिବାକୁ मिलुछि। तेबे आज राति बेलू समुद्र आहुरी अशांत होई पारे बोली पानीपाग विभाग पूर्वानुमान करिछि। तेबे आसंता 24 घंटा भितरे बात्यार स्पष्ट चित्र सामना आसियो बोली आईएमडी कहिछि। तेबे एथरा वर्तमान बड़ खबर बाकी आसुछि बात्या आसानी आसुछि 2022 प्रथम बात्या आसोनी एही दिन छुईब स्थल भाग। तेबे आगो को बात्या को नहीं अधिक डिटेल्स इन्फॉर्मेशन पाई आम चैनल सहित जोड़ी रहंतु। तो फ्रेंड्स पुणी देखाबो आगामी को नुआ वीडियो रे से पर्यंत मो रहिली जय जगन्नाथ।